हेलो गाइज, मैं हूँ बबलू और आज मैं कुछ अलग करने वाला हूँ क्योंकि आज मैं लहसुन को ट्रैक्टर बनाने वाला हूँ और आप लोग वीडियो में बने रहें। तो चलते हम ट्रैक्टर बनाने। तो गाइस, ये वीडियोज कैसा लगा आप लोगों को? अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक करना और इसी तरह वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तब तक के चलते हैं अगले वीडियोज में। टाटा, बाय बाय।